अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं निसार खान और आप देख रहे हैं कार टिप्स टीवी। अच्छा नाज़रीन, अगर आपकी गाड़ी मिसिंग करने लग जाए अचानक से और आप आके गाड़ी को खोलें और देखें आपकी फ्यूल इंजेक्टर की कोई वायर टूट गई हो। फ्यूल इंजेक्टर सब EFI यूरो गाड़ियों में होते हैं, तो उसके लिए आपने इसके ग्रिप बाहर निकाल लेना है और इसको यहाँ से अगर टूट गई होती है, अक्सर यहाँ से टूटती है, उसको निकालने का क्या तरीका है, बड़ा ज़बरदस्त तरीका है। वीडियो पूरी देखें, आपको पूरी बात समझ आएगी। यहाँ पे एक छोटी सी लाक होती है, आपने सुई की मदद से इसको लाक को पीछे दबा के हर ग्रिप में इस तरह से होगी, कपलर या ग्रिप जो बोलते हैं, तो इसको हल्का सा पीछे से दबा के ना इस तरह से, ये लाक छोटी जो आपको नज़र आ रही है ना, तो दबा के इसको पीछे दबाना है आपने किसी तार की मदद से और पीछे से उसको आपने पकड़ के ऐसे खींच के बाहर निकाल लेना है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर ज़रूर करें। अच्छा, इसको निकालना है आपने ऐसे खींच के, देखिए ये मैंने बाहर निकाल लिया इसको। जब ये बाहर निकल जाएगा तो यहाँ पर हमने जॉइंट डालना है तार में। जॉइंट कैसे डालना है अभी इसको आप गौर से देख लें, क्योंकि आपको ज़रूरत पड़ सकती है। अक्सर ये टूट जाती है और गाड़ी मिसिंग करना शुरू कर देती है। अगर ये टूटी हुई होगी ना, गाड़ी मिसिंग करेगी, चढ़ाई में नहीं चढ़ेगी, तो ये प्रॉब्लम इसके अंदर आएगी। तो आप इसको सब गाड़ी में जो इंजेक्टर लगे तो ऊपर से देख सकते हैं, ये इसके जो ऊपर से वार्शल है ये निकाल लें इस तरह से, इसको छोड़ दें और एक तार का टुकड़ा आपने लेना है। जॉइंट कैसे डालना है आप वीडियो में मुकम्मल देख सकते हैं। कोई बात अगर आपको समझ ना आए तो कमेंट बॉक्स में पूछें। तो वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। हुनर है, हुनर दूसरों तक पहुंचाएं ताकि किसी के इल्म में इजाफ़ा हो सके। तो इसलिए इसमें इसको छील लिया। छोटा सा जॉइंट हमने इसमें डालना है इस तरह से। दूसरी तार हमने ब्लैक जो तार का कलर होगा वही तार दूसरी लगानी चाहिए, ठीक है। जो वायर है ना, कलर बाई कलर लगानी चाहिए। तो ये वार्शल मैंने पीछे चढ़ा दी, इसको मैंने छील लिया, ठीक है। छीलने के बाद ये सिर्फ जो लोग खुद करना चाहते हों उनके लिए है ये वीडियो। जो इलेक्ट्रिशियन हज़रात को तो खुद पता भी होता है, या जो सीखने वाले हज़रात होते हैं जिनको नहीं पता होता, ये उनके लिए ये वीडियो है। तो इस तरह से जॉइंट डाल के हम इसको दोबारा लॉक करेंगे ऊपर से ऐसे।